अपने खाने की क्वेस्ट में हम पहुंच गए जोधपुर, जो फेमस है अपने खाने के लिए। चाहे मिर्ची वड़ा हो, कचौड़ी या समोसा, यहाँ पे स्ट्रीट फूड से लेके लग्जरी खाने तक सब अवेलेबल है। टाइम हो गया है जोधपुर के खाने का, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सर्दियों में गरम गरम समोसा खाने का मजा कुछ और ही होता है, तो इस क्रेविंग को सेटिस्फाई करने के लिए हम गए शाही समोसा। शाही समोसा सदर बाजार में है, जो नई सड़क की एंट्रेंस पे है। अभी हमें शाही समोसा की, जहाँ के समोसा बहुत फेमस है, इसके अंदर चटनी का भी फ्लेवर आ रहा है, तो अपने को समझ में आ रहा है क्यों चटनी नहीं देते। एंड समोसे का बेस्ट पार्ट तो यही होता है, क्रिस्पी वाला। समोसे की फिलिंग में है आलू, जिसमें मसाले और चटनी का फ्लेवर लाजवाब है। तो गाइस, अब दूसरी बार आ रहे हैं शाही समोसा में, क्योंकि एक बार से दिल नहीं करता। चिकन समोसा देखिए इतना टेस्टी, अभी तो बिल्कुल गर्म है, और इस शॉप के आगे हमेशा रहती है बहुत ही ज़्यादा भीड़। एंड अभी हम शायद कल भी आए हैं। वेरी टेस्टी। इस शॉप में सिर्फ 3 चीजें मिलती है: मिर्ची वड़ा, प्याज की कचौरी और ऑफ कोर्स फेमस शाही समोसा, जो बनते हैं बिल्कुल फ्रेश। और डेली 6:30 तक पूरी शॉप हो जाती है बिल्कुल खाली। अब हम जा रहे हैं थोड़ा घूमने, फिर हम थोड़ी देर में खाएंगे कहीं और आपको दिखाएंगे क्या और है जो जोधपुर में आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। बाय। अरोड़ा चाट भंडार, ये क्या है भैया? दही है और इसके अंदर ऊपर ही भल्ला। शाही समोसा के बगल में ही है अरोड़ा चाट भंडार, जिसका दही गुजा चाट काफी फेमस है। ये 50 रुपीज पर प्लेट है, और इसकी क्वालिटी और क्वांटिटी को देख के ये काफी अच्छी बेट है। थैंक यू। ये है स्पेशल दही गुजा चाट। इसमें ये दही है काफ़ी सारा, और इसके अंदर एक भल्ला है। अभी मैं खा के देखती हूँ कि ये कैसा है, बिकॉज मुझे काफ़ी टेस्टी लग रहा है देखने से। ये बहुत बड़ा सा दही बड़ा है, एंड ये काफ़ी टेस्टी, इसका दही बहुत अच्छा है। वेरी नाइस। मेरा फर्स्ट बाइट। दही एकदम क्रीम जैसी लग रही है, इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा है। गर्मियों में क्या बेचते हैं आप? ये दही बड़ा है। अच्छा, ये आप ही का है? ओके ओके ओके, पूरा आप ही का है। अच्छा अच्छा, जनरेशन से चल रहा है। यार हमने अभी दही बड़ा खाया। अच्छा, बहुत टेस्टी था। स्पेशल टिक्की छोले जो लगते हैं सिर्फ सर्दियों में अरोड़ा चाट भंडार के बाहर, और यहाँ पे लगी है बहुत ही ज़्यादा भीड़। और ये टिक्किया के साथ, आलू टिक्की के साथ, ये छोले और प्याज धनिया सब है। तो चलो इसे खाते हैं। बहुत ही गर्मा गर्म है ये छोले में इन्होंने सॉल्ट डाली है, तो नमकीन और मीठे का बहुत ही टेस्टी फ्लेवर आ रहा है। एंड टिक्की बहुत ही क्रिस्पी है, और प्याज धनिया सब कुछ भर के डाला है छोले में, बहुत ही बढ़िया। खत्म हो गया, बहुत ही टेस्टी था ये। और पता लग रहा है कि गर्मियों में क्यों नहीं बनता, क्योंकि सर्दियों में जो गरम गरम खाने का मजा है वो गर्मियों में नहीं आता। यम्मी।
तो ये है अरोड़ा चाट भंडार की लस्सी। गर्मा गर्म खाना खाने के बाद हमें सोचा लस्सी हो जाए ठंडी ठंडी। इस लस्सी के अंदर दही है, दूध है और है केसर। खुशबू इसकी बिल्कुल कुल्फी जैसी है, यम्मी लग रही है एक्चुअली। तो अभी हम ट्राई करो। अभी ट्राई करें। ओके, और मेरे भी मुंह में डालो थोड़ा सा। मुझे भी। तो ये ऑलमोस्ट कुल्फी जैसी लग रही है और इसमें एकदम एक खट्टापन है जो दही का है। बहुत डिफरेंट है। ऐसी लस्सी, नेहा को लस्सी पसंद नहीं है लेकिन बहुत सारी चीजें पसंद नहीं है। एक्चुअली ये कुल्फी सही बोल रही है मेघा कि ये कुल्फी और दही का जो खट्टापन भी आ रहा है इसमें। अच्छा लग रहा है लेकिन हाँ। काफी टेस्टी और बहुत ठंडा है, हाथ ठंडे हो गए। बहुत अच्छा है। नेहा ने पूरा खत्म कर लिया। मैंने एक्चुअली पूरा खत्म कर लिया है। नेहा अभी भी खा रही है एंड मैंने इतने शौक से नेहा को लस्सी खाते हुए, एक्चुअली नॉट पीते हुए, कभी नहीं देखा। तो अभी हम जा रहे हैं कहाँ नेहा? सूर्य नमकीन प्याज की कचौरी खाने के लिए ऑटो में। राजस्थान मतलब प्याज की कचौड़ी और प्याज की कचौड़ी मतलब सूर्या नमकीन। सूर्या नमकीन की कचौड़ियाँ बहुत ही फेमस है और यहाँ पे रोज तली जाती है गरम गरम कचौड़ी। तो अभी हम हैं सूर्य नमकीन में, यहाँ की फेमस प्याज की कचौरी खाने के लिए। और इसका साइज देखिए और ये कितनी गर्म है, बिल्कुल फ्रेश बनी है, बहुत ही अच्छी खुशबू है। हो गया, ये देखिए। कितनी फीलिंग है इसमें, आप देख सकते हैं। कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इसे तोड़ते। आगे देखिए, बहुत ही टेस्टी है। इसमें भी फिलिंग में सॉस डली है तो बहुत ही अच्छी लगी। बहुत ही क्रिस्पी है, बहुत ही अच्छी है। ये देखिए, इस फिलिंग के अंदर काजू भी है, काफी रिच फिलिंग है। सूर्य नमकीन के एकदम ऑपोजिट साइड पे आपको दिखेगा एक बड़ा सा बोर्ड जिस पे लिखा होगा लहसुन के कोफ्ते। ये है अरोड़ा जलोरी गेट। यहाँ के कोफ्ते काफी फेमस है जो मिर्ची वड़ा जैसे होते हैं लेकिन इसके अंदर होता है खूब सारा लहसुन। हम हैं अरोड़ा नमकीन भंडार में और ये है फेमस लहसुन के कोफ्ते। चलिए देखते हैं, खाते हैं इसे। बहुत गर्म है। ये देखिए, इसके अंदर लहसुन की इतनी ज्यादा फिलिंग और कितना धुआं आ रहा है। थोड़ा ऑयली है, आउटर कवरिंग काफी सॉफ्ट है। खूब सारा लहसुन का फ्लेवर है, काफी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है, टेस्टी है। अगर आपको लहसुन पसंद है आपको अच्छा लगेगा। जोधपुर की गलियों में छुपी है चतुर्भुज शॉप जो फेमस है अपने गुलाब जामुन के लिए और है 100 साल पुरानी। हमें चतुर्भुज परसरा शॉप में, और यहाँ के गुलाब जामुन बहुत ही फेमस है। ये 100 साल पुरानी शॉप है। यहाँ बहुत दूर से आए हैं खाने के लिए। सो हमने गुलाब जामुन खाए एंड आई थिंक गुलाब जामुन ठीक ठाक थे, सिर्फ बेटर हमने खाए हुए हैं। ठंडे थे तो शायद इसलिए उतना टेस्ट नहीं आया। मतलब इतनी दूर हम आए, इतनी गलियों से गुजर के, एंड ये बहुत ही कंजस्टेड गली है तो फेमस है वैसे शॉप। आई थिंक ओके था। अब मैं इतना रिकमेंड नहीं करूँगी। तो लास्ट डे है, हमारे पास इतने सारे बैग्स हैं लेकिन फिर भी खाने की जर्नी अभी भी बाकी है। हम जा रहे हैं कहाँ? चौधरी नमकीन, फेमस जोधपुर के मिर्ची वड़ा। लेट्स गो। अब हम आ गए चौधरी नमकीन। बहुत चल के इतना सारा बैग लेके, और यहाँ पे लिखा हुआ है विश्व विख्यात मिर्ची वड़ा एवं इमरती के निर्माता यश राज प्रोडक्शन इज फॉर ऑन गाइस। चलिए।
ये पॉलीथीन होगा? पॉलीथीन तो जब से बंद हुई है, जब से मैंने यूज नहीं लिया अभी तक, भले ग्राहक वापिस आ रहा है। वेरी गुड भैया। अब हमने लिए हैं 2 मिर्ची वड़ा और आप देख सकते हैं न्यूज़पेपर में दिए गए हैं क्योंकि यहाँ पे पॉलीथीन प्लास्टिक बैन है। जोधपुर की ओनली शॉप जो बिल्कुल भी प्लास्टिक यूज़ नहीं करते। तो हम खा के बताते हैं कैसे है मिर्ची वड़ा। बहुत ही गर्म बहुत है। गर्म। ये देखिए, देख सकते हैं मिर्च। मिर्च में मिर्च भी है और इसकी आउटर कवरिंग आप देख सकते हैं, क्रिस्प भी बहुत है। मिर्च के अंदर आलू है और खूब सारे मसाले भी हैं, बहुत टेस्टी है। मेरा पेट बहुत भरा था लेकिन फिर भी खाने में मज़ा आ रहा है। आज भी 80 साल के हैं, मसाला बनाते हैं। मैं 56 साल का हूँ, मैं काउंटर बैठता हूँ कम, अब बच्चे बैठने लग गए हैं। तो 90 साल पुरानी दुकान है, सदापुरा बस ही नहीं था। पहले मेन रोड पे थी, उसके बाद साइड में आई। इसको हो गए मेरे को 39। 39 ईयर्स हो गए। तो सब जानते हैं। फिर ये जो रात तक आप चला रहते हैं? सुबह 8:30 से 8:30, 12 घंटे। 8:30 अरे वाह, थैंक यू सो मच। वेलकम। इस शॉप को मिले हैं मल्टीपल अवार्ड्स और अगर यहाँ का मिर्ची वड़ा नहीं खाया तो जोधपुर आके आपने कुछ मिस किया है। और वीडियोस देखने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।